रुको, स्क्रॉल मत करो। एक छोटी सी चीज आपकी वीडियो को इंस्टेंटली एंगेजिंग बना सकती है। क्या आपने नोटिस किया है? कुछ वीडियो शुरू होते ही देखने का मन क्यों करता है? उसका सीक्रेट है पावरफुल साउंड इफेक्ट्स। ये छोटे छोटे साउंड इफेक्ट्स एक नॉर्मल सी वीडियो को भी स्क्रॉल स्टॉपिंग बना देते हैं। और सच बताऊं, मैं खुद भी यही साउंड इफेक्ट्स अपनी वीडियोस में यूज करता हूं। मेरे पास 50 प्लस पावरफुल साउंड इफेक्ट्स हैं जो आपकी रील्स को वायरल होने में काफी हेल्प कर सकते हैं। अगर आपको भी ये साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो बस फॉलो करो और कमेंट में लिखो साउंड।